हेलो फ्रेंड्स, मैं राधिका और मेरे चैनल राधिका व्लॉगर में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मलाई मतलब मिल्क पाउडर के पेड़े, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं लगेगा, सिर्फ 2 छोटा चम्मच घी और 2 कप दूध और 2 कटोरी मिल्क पाउडर लिया है मैंने। उसमें आधा कटोरी चीनी लिया है। बस इसी से आपका ये मिल्क पेड़ा बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड, आप ये रेसिपी पूरा देखिएगा और पसंद आने पर मेरे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखते रहें, मेरे वीडियो के साथ बने रहें। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इस स्टेज तक इसे पका लिया है अच्छे से और इसके बाद मैंने गैस बंद कर दिया है। और ये देखिए, जब ये एक डो के फॉर्म में बन जाए तब इसे आप निकाल लें। और इसे बनाते वक्त आप चम्मच को बिल्कुल भी हिलाना ना छोड़ें, नहीं तो ये नीचे से चिपक के जल जाएगा और इसका स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने इसे निकाल लिया है एक बाउल में और इसे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए रख दूंगी। अब फ्रेंड, ये ठंडा हो चुका है। अभी इतना ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है, फिर भी ठंडा हो चुका है। तो मैं इसमें अब इलायची पाउडर डालूँगी। ये देखिए, इतना 8 से 10 इलायची पाउडर बहुत है, इससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अब इलायची पाउडर डालने के बाद इसको अच्छे से मैश कर लेना है। उसके बाद इसके बना लेने हैं हमको पेड़े। आप पेड़ा किसी भी शेप में बना सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगता है वैसे ही। तो इसको पेड़े बनाने से पहले और मैश करने से पहले हाथ में घी लगा लें और उसके बाद आप पेड़े बनाना शुरू करें। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे। और पेड़े बनाने के बाद में आप इसे थोड़ी देर के लिए रूम टेम्परेचर या फिर फ्रिज में रख दें। उसके बाद थोड़ी देर बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। और आप खाकर ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसे लगी और बनाकर भी देखिएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।